पोलेंजा सतरंगी है। पोलेंजा का जैकार्ड, अच्छा, इसके अलावा खाड़ी के स्ट्रेच भी है मेरे तो पास। जैकार्ड विंटर वो विंटर ड्रेस नहीं होता जैकार्ड? नहीं, जैकार्ड स्टफ जो होता है ना, लॉन है इसमें, अच्छा डिजाइनिंग जैकार्ड की होती है ये। अच्छा, देखिए, वही तो लॉन मैं कह स्टफ रही है। थी। सही सही। और ये सारी डिजाइनिंग जो होती है ना, ये जैकार्ड होती है। तो ये खद्दर में भी आता है जैकार्ड, कॉटन में भी आता है, गर्मियों में लॉन में आता है। नहीं, और ये पोलेंजा का ओरिजिनल जैकार्ड है। ऐसी ऐसी बाइक है क्या शॉप? शॉप वगैरह है क्या? ऑनलाइन काम करते हैं। सारे ब्रांडेड आर्टिकल्स हैं, आउटलेट से 50-60% डिस्काउंट। अच्छा, आसिफ जोफा के ये खुले हुए आर्टिकल्स भी रखे हुए हैं, स्टिच में, फ्रंट में। ये आसिफ जोफा है? जी, ये ओरिजिनल आसिफ जोफा है। अच्छा, तुम लोगों को बताओ ना, यहाँ पे तो ओरिजिनल ब्रांड है। ये 10,000 प्लस इसकी रिटेल प्राइस है। मेरे पास अच्छा। 3500 3600 का है टू पीस। अच्छा, और काफ़ी इसका काफ़ी डिज़ाइन डिस्काउंट वाला है। है। उसका है ये आसिफ जोफा हाफ से भी ज़्यादा है। वो से 50% ऑफ है, वो 60% है, कुछ 70% ऑफ है। डिपेंड करता है किस प्राइस में मुझे आया है। इन पे तो देखें ज़्यादातर पे MTJ वगैरह पे तो टैग्स वगैरह भी लगे हुए ओरिजिनल्स, तो उन पे ओरिजिनल प्राइस के साथ मेरी प्राइस भी लिखी है। ये भी MTJ है, 3 पीस फैंसी दुपट्टे के साथ है ये वाले। ये भी MTJ है 3 पीस। तो भी प्यारा लगा। सबसे ज़्यादा तो खाड़ी के कॉर्ड सेल हो रहे हैं मेरे पास। गाड़ी के भी हैं। 2 पीसेज हैं, सेम प्राइस। 4500 प्राइस है इनकी, आउटलेट पर पेपर 2600 के हैं। इनमें 3-4 प्रिंट्स हैं मेरे पास। ये प्रिंट है, ये प्रिंट है पिंक पे, ग्रीन है। इसके अलावा फैंसी आपकी शॉप है कोई? नहीं, शॉप नहीं ऑनलाइन अनस्टिच में भी काफ़ी वैरायटी है। ऑनलाइन पे तो आपका इसका होगा ना? जी, इंस्टा है। इंस्टा पे हम लोग बेसिकली एक्टिव होते हैं। है? मैंने भी कार्ड लेके रखे हैं, सब हाँ, मैंने है क्या इसका? थैंक यू। ये बस थोड़ा और बना लो। ये भी आपकी मतलब खुद बनाई हुई है ज्वेलरी? कितने के हैं ये लॉकेट? 1000 के लॉकेट? 1000 का है, बाकी सब डिफरेंट प्राइस है। हाँ, 350 to 1000। हमारे पास स्टेज है ना, स्टेज बहुत प्यारा लगा। 2 पीस है? जी 2 पीस। ये स्टेज है, अच्छा, स्टिच कितने के हैं? अच्छा, ठीक है। कोई भी 2 आर्टिकल लेंगे तो उसके 4500। 2500। हाँ, और ये आर्टिकल हमारा इंस्टाग्राम पेज है। हम बना लेते हैं बनाती हैं यूट्यूब के ऊपर। कितने के हैं ये कितने के? ये चीज़ 4000। 4000 ग्लास है ना ये तो? गिलास है कि ये प्लास्टिक? अच्छा, ये कितने का? इसमें आपको कप केक्स और आपको पता है यहाँ पे पैसे लेके मिलना सही नहीं है। कार्ड तो हमें पता नहीं है।
ये हमारे पास कुर्ती है, ये हमारे पास नाइटीज है, अच्छा और ये जो है वो हमारे पास 60 है, only for 2650 ये कार्ड्स भी हैं। इसके अलावा हमारे पास नाइटीज है, ये शूज़ 3000 सारे सेम रेट में हम ऑनलाइन होते हैं, ऑनलाइन अर्बन परफ्यूमर्स हैं, अल्हम्दुलिल्लाह बड़ा अच्छा रिस्पॉन्स है, लास्टिंग हमारी बहुत अच्छी है। ये लोकल है ब्रांड क्या फ्रेंच इंपोर्टेड है इंपोर्टेड है लेकिन पैकिंग यहाँ लोकल ही होती है।